क्या फ्रेंड आपके पास भी HF डीलक्स बाइक है और जैसे सेल्फ मार रही है इस टाइप का साउंड आ रहा है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। कुछ नहीं करना, देख सकते हो सेल्फ मोटर खोल लेंगे। अभी खोल के इसको थोड़ा ग्रीसिंग कर लेंगे तो गाड़ी एकदम पहले जैसा बन जाएगा। ये देख सकते हो खोल लिया है, इसको थोड़ा ग्रीसिंग करेंगे हल्का सा, उसके बाद लगाएंगे सेल्फ मारेंगे। देख सकते हो फिटिंग कर लिया है। अभी देख सकते हो जैसे सेल्फ मारेंगे नया में जैसा साउंड है ऐसा ही साउंड हो रहा है। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।